ये देखो ये हालत कर दी मैंने टायर की। ग्रिप तो पूरा ही ख़त्म हो गया और अभी बर्नआउट मार करके ये हालत कर दिया। तो अभी फाइनली टायर निकल चुका है और अब इसमें टायर लगेगा 160 साइज़ का और मिशलिन का टायर लगेगा। और अभी भैया लेने जा रहे हैं और बुला रहे हैं, अभी सेट होगा। उसके बाद देखते हैं फिर कैसा लुक आता है टायर का। हेलो एवरीबॉडी एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, अब तक तो आप अपने मेरे बर्नआउट का वीडियो तो देख ही लिया होगा। तो हाँ, मैंने टायर चेंज कराया, अब साइज़ कराया। तो मैंने सोचा कि पुराना टायर का क्या ही कर सकते हैं, तो उसको थोड़ा एंजॉय कर लेते हैं। उसको जाने से पहले ख़त्म तो हो ही चुका था, तो इसीलिए मैंने बर्नआउट मारा और उसको काफ़ी हद तक तो उसमें इतने जलाया उसको कि कट लग गए थे पूरे उसमें। वो आपने देख ही लिया होगा, मैंने दिखाया होगा आपको। और तो फाइनली ये टायर अभी मेरे बाइक में लगा है, मैंने लगवाया। और ये 160/60 R17 साइज़ है और जो पहले लगा था वो 150 साइज़ था। और ये मैंने 160 से लगाया कि मुझे ऐसा लगा था कि वो बहुत 150 साइज़ बहुत हल्की लगती है और बहुत जब हम स्टार्टिंग से जब रेव देते हैं बाइक को तो वो एकदम स्लाइड करता है, एकदम इधर उधर कर जाती है और कॉर्नरिंग करने में भी कॉन्फिडेंस नहीं आता है। तो इसलिए मैं प्रेफर करता हूँ। वैसे तो मैं 180 साइज़ प्रेफर करता हूँ क्योंकि आप जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं वो जानते होंगे, मेरे जो आरसी थी जो चोरी हो गई उसमें 180 साइज़ लगी थी। तो वो बहुत सही लगती थी, लुक बहुत अच्छी लगती थी, लुक को इनहेंस करती थी और बहुत अच्छी ग्रिपिंग देती थी और कॉर्नरिंग बहुत सही होती थी आरसी में। और इसमें मैंने 160 इसलिए लगाया क्योंकि रीज़न ये है कि 180 नहीं लगवाया इसलिए कि उसमें रीज़न ये है 180 से टायर की रोलिंग बढ़ जाती है और चेन स्पॉकेट की लाइफ कम हो जाती है। तो इसलिए मैंने सोचा कि 160 लगाते हैं तो सब कुछ बैलेंस रहेगा, ज़्यादा कुछ नहीं होगा तो और लुक भी अच्छी आएगी। और जैसे कि आप सब देख सकते हो बहुत ज़्यादा तो नहीं लग रहा है, बहुत ज़्यादा सिंगिंग है, पर कैमरे में तो इससे ज़्यादा डिफाइन नहीं हो पा रहा होगा, पर सामने से अच्छी लग रही है, मतलब पहले से तो बहुत ज़्यादा बेटर लग रही है। और मैंने ये टेल अपना चेंज कराया, ये टेल टाइडी लगवाई ताकि अच्छी लुक आए। वो मुझे कुछ खास पसंद नहीं थी और मैंने आरसी में भी हमेशा से टेल टाइडी लगवा के रखी थी, तो इसमें भी चेंज करा लिया। तो ये फाइनली देख सकते हो आप, मुझे तो काफ़ी अच्छी लग रही है पहले से। सो गाइस, लीवर गार्ड निकालने के बाद तो काफ़ी खाली सा यहाँ फील हो रहा है। मतलब ऐसा मुझे ऐसे खाली से चलाने की आदत नहीं कि पहले जब आरसी थी तो वो अच्छी लगती थी, वो पूरे भरे लगती थी। तो अभी नेकेड में क्या ही कर सकते हैं। और हालांकि बहुत हल्की हो गई है, उसके वजह से वो मैंने इसलिए निकलवाया। एक रीज़न और था, लुक तो अच्छी भी नहीं लगती थी उसके साथ। और एक रीज़न ये भी था कि हैंडल बहुत भारी फील होता था और मतलब बहुत ज़्यादा फैला चौड़ा सा फील होता था कि फिर कहीं से कट मारने में कुछ भी करने में मतलब कॉन्फिडेंस नहीं आता था। और पीछे के ये जो नंबर प्लेट वाली जो टाइडी रहती है जो कंपनी के साथ आती है उसको मैं निकलवाने का रीज़न था वो भारी बहुत था और इस वजह से मुझे सही अब चलाने में फ़ील नहीं कर रही थी बाइक। और अभी तो निकलवाने के बाद मतलब क्या ही ग्रिप, 160 टायर बहुत अच्छी ग्रिप कर रहा है ये। हाँ, हालांकि मैं बताना भूल गया आप सबको कि ये मिचलिन की टायर है 160 साइज़ की जो अभी मैंने लगवाया है। और ये न्यू नहीं है, ये रेहान भैया के पास रखी हुई थी तो मैं अच्छे कंडीशन में थी तो मैंने लगवा लिया और अच्छी डील मिल रही थी तो। और ग्रिपिंग तो बहुत अच्छी मिल रही है और बहुत सही फील कर 160 टायर से। ये भी एक फील मुझे ऐसा लगता है कि ब्रेकिंग बहुत अच्छी हो गई है और पिकअप मतलब बहुत जल्दी पकड़ती है। मतलब पहले जो कंपनी जो 150 साइज़ है उससे मतलब बहुत जल्दी पिकअप पकड़ती है, बहुत ज़्यादा पिकअप देती है। मतलब अगर आप सबको मैं आपको बता दूँ, अगर आप सिटी में स्लो चलाओगे 160 टायर लगाने के बाद आप लगवाते हो तो आपको बहुत मतलब दिक्कत फील करनी पड़ेगी, दिक्कत झेलनी पड़ेगी। तो ये सारी चीज़ें थी, मुझे लगता है शायद कुछ मैं भूला ना हो और मैं आपको सारी चीज़ें बता दिया हूँ, प्रोस एंड कॉन्स टायर के। और टायर मैंने चेंज कराया तो मैंने सोचा कि वीडियो बनानी चाहिए, तो ये सारी चीज़ें थी। तो अभी वीडियो का एंड करते हैं और वीडियो अगर आप सबको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना यार, क्योंकि अभी पता ही है बहुत टाइम से मैंने चैनल पे काम नहीं किया तो चैनल लगभग डेड हो गया है, बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंच नहीं रही है वीडियो। तो शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आप चैनल पे नए हो तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, देखते हैं कुछ नेक्स्ट वीडियो कुछ अच्छा ही करूँगा। तो बाय।